अरुसा या वसाका 3 प्रकार का मिलता है, रक्त, श्वेत व कृष्ण। सामान्य ऊंचाई वाला पौधा, पत्ते लंबे व कोमल होते हैं। वातकारक, कफपित्त हटाने वाला, स्वर हितकारी, रक्तशोधक, रक्तस्तंभक, कास श्वास रोग, वमन, हृदय रोग, प्यास आधिक्य, ज्वर, प्रमेह, कुष्ठ व क्षय रोगों में उपयोगी। पत्तियां सूजन व वेदना कम करती, पुराने कफ रोगों में अधिक उपयोगी। ओ मेरे देश की धरती सोना, उगले उगले हीरे मोती। मेरे देश की धरती, मेरे देश की धरती।